गाइस अब जगह टाइम ऑफ हो गया है। अब जो सर सुन नहीं पा रहा है शायद, लेकिन उसका टाइम ऑफ हो गया है गाइस। अब दूसरा वाला चलेगा। ओ भाई एक गाइस अब जगह टाइम ऑफ हो गया। कैरी ऑन कंपनी का चल रहेगा गाइस। देखिए सुनिए गाइस, इसका बहुत बढ़िया चल रहा था गाइस। देखो इसका बेस फील करना गाइस, इतना तगड़ा चल रहा था गाइस, आप क्या बताएं। कितना बढ़िया आ रहा है गाइस, आप लोग सुनिए गाइस, बहुत ही अच्छा आ रहा है गाइस। देखिए गाइस हम थोड़ा अंदर जाएंगे, इसके अंदर जाएंगे गाइस। हम थोड़ा काम है मुझे, अभी जाएंगे उसके अंदर। लेकिन ये देखो गाइस, बिरसा बंगला जो है ये घूमता है ऐसे। गाइस हम लोग वादा किए हैं आप लोगों से, सारे कंपनी का दूर से एक वीडियो बना देंगे गाइस। बना रहे हैं गाइस, लेकिन हमको थोड़ा जाना है अंदर, काहे कि ज़्यादा देर तक शायद नहीं चलता है, 8-9 बजे तक चलता है गाइस। हम उससे पहले थोड़ा अंदर जाना चाहते हैं। बेस बहुत बढ़िया तगड़ा आ रहा है गाइस, इसका फील इतना अच्छा है गाइस, आपको क्या बताएं। वाह गाइस हेडफोन लगा लीजिए गाइस, ईयरफोन लगा लीजिएगा, बहुत अच्छा क्वालिटी सुनने को लिए आउटपुट मिलेगा आपको।